الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله آمنت بالله صدق الله العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما الصلاة والسلام عليك يا رسول الله ساري پڑھو یار محبت نال الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى ਗੱਟੀ ਨੂੰ ਡੋਬ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਤੇ ਵੱਡੀ ਨੂੰ ਡਰ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਤੁਸੀਂ ਸਾਰੇ ਬੈਠੇ ਹੋ ਮੁਹੱਬਤ ਦੇ ਨਾਲ ਇਹ ਜਿਹੜੇ ਦਾਈ ਭਾਈ ਜਾਨਾ ਬਹਿੰਦੇ ਪਏ ਹੋ ਯਾਰ ਇਹ ਆਪਣੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਥੋੜ੍ਹੀਆਂ ਖਤਮ ਕਰੋ ਤੇ ਤਵੱਜੋ ਦੇ ਨਾਲ ਬੈਠੋ ਸਾਰੇ ਇਹ ਜ਼ਰਫ਼ੇ ਨਜ਼ਰ ਦੇਖ ਮਗਰ ਦੇਖ ਅਦਬ ਸੇ ਸਰਕਾਰ ਕਾ ਜਲਵਾ ਹੈ ਤਮਾਸ਼ਾ ਨਹੀਂ ਕੋਈ ਤਮਾਸ਼ੇ ਸਾਰੀ ਦੁਨੀਆਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਲੋਕ ਹੀ ਜਾਣਦੇ ਨੇ ਲੇਕਿਨ ਇਹ ਨਬੀ ਪਾਕ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ ਦੇ ਜ਼ਿਕਰ ਦੀ ਬਜ਼ਮ ਹੈ ਸਰਕਾਰ ਦੇ ਜ਼ਿਕਰ ਦੀ ਮਹਿਫਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬੈਠੇ ਖੁਸ਼ਬਖਤ ਹੋ ਕੇ ਬੈਠੋ ਸਾਰੇ ਮੁਹੱਬਤ ਦੇ ਨਾਲ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਪੜ੍ਹੋ ਹਜ਼ੂਰ ਦੇ ਦਰਬਾਰ ਦੇ ਅੰਦਰ ਰਾਤੀ ਸਲਾਮ ਪੜ੍ਹੋ ਇਹ ਤੁਸੀਂ ਸਾਰੇ ਇਸ ਨੀਅਤ ਦੇ ਨਾਲ ਪੜ੍ਹੋ ਕਿ ਅਸੀਂ ਇੱਥੇ ਪੜ੍ਹਨੇ ਅਤੇ ਆਕਾ ਕਰੀਮ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ ਸਾਡਾ ਦਰੂਦ ਪਾਕ ਪੜ੍ਹਨਾ ਸਮਾਦ ਵੀ ਕਰਦੇ ਨੇ ਅਤੇ ਜਵਾਬ ਵੀ ਇਰਸ਼ਾਦ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਜਿਹਦਾ ਜਿਹਦਾ ਈਮਾਨ ਅਤੇ ਅਕੀਦਾ ਵੇ ਉਹਨੂੰ ਉਹਨੂੰ ਮੇਰੀ ਦਾਵਤ ਦੇ ਮੁਹੱਬਤ ਦੇ ਨਾਲ ਸਾਰੇ ਪੜ੍ਹੋ ਅਜੀਜ਼ਾਂ ਨੇ ਗਿਰਾਮੀ ਹਜ਼ਰਤ ਜੀ ਵਕਾਰ ਅਸਲਾਮੁ ਅਲੈਕੁਮ ਵਰਹਿਮਤੁਲਾਹਿ ਵਬਰਕਾਤੁਹ ਸਾਡੇ ਸਟੇਜ ਦੀ ਜ਼ੀਨਤ ਉਲਾਮਾ ਕਿਰਾਮ ਮੈਂ ਬੜੀ ਬਿਲਤ ਅਖੀਰ ਮੈਂ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਕੋਈ ਲੰਬੀ ਚੌੜੀ ਤਮੀਜ਼ ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਮੈਂ ਇਹ ਵੀ ਕਲੋਜ਼ ਕਰ ਛੱਡੇ ਜਨਾਬ ਦਾ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਮੂਡ ਆ ਨਾ ਵੇਖ ਕੇ ਸਟੇਜ ਦੀ ਜ਼ੀਨਤ ਉਸਤਾਜ਼ੁਲ ਹਫਾਜ਼ ਹਜ਼ਰਤ ਅਲਾਮਾ ਮੌਲਾਨਾ ਕਾਰੀ ਮੁਹੰਮਦ ਅਵੈਸ ਰਜ਼ਾ ਅਸਤਾਰੀ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਦਾ ਸ਼ਰਫ ਮੁਹਤਰਮ ਜਨਾਬ ਹਾਫਿਜ਼ ਮੁਹੰਮਦ ਵਸੀਮ ਅਤਾਰੀ ਸਾਹਿਬ ਔਰ ਸ਼ਹਿਨਸ਼ਾਹ ਨਕਾਬਤ ਹਾਫਿਜ਼ ਅਲੀ ਹਸਨ ਨਕਸ਼ਬੰਦੀ ਕਾਦਰੀ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਦਾ ਸ਼ਰਫੂ ਆਬੀ ਤਸ਼ਰੀਫ ਫਰਮਾਏ ਮੈਨੂੰ ਹੁਕਮ ਫਰਮਾਇਆ ਮੁਹਤਰਮ ਹਾਫਿਜ਼ ਕਾਰੀ ਮੁਹੰਮਦ ਬਿਲਾਲ ਅਤਾਰੀ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਮੈਂ ਵੀ ਹਾਜ਼ਰ ਹੋਇਆ ਅੱਲਾ ਤਬਾਰਕ ਵਤਾਲਾ ਇਸ ਬਜ਼ਮ ਦਾ ਜਿਤਨੇ ਵੀ ਅਰਾਕੀਨ ਨੇ ਅੱਲਾ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਇਸ ਕਾਵਿਸ਼ ਨੂੰ ਆਪਣੀ ਬਾਰਗਾਹ ਦੇ ਅੰਦਰ ਕਬੂਲ ਫਰਮਾ ਕੇ ਇਸ ਦਾ ਬਿਹਤਰੀਨ ਅਜਰ ਅਤਾ ਫਰਮਾਏ ਅਜ਼ੀਜ਼ਾਂ ਨੇ ਗਿਰਾਮੀ ਵਕਤ ਚੁੰਕੇ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੋ ਚੁੱਕਿਆ ਹੈ ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਅਹਬਾਬ ਸਰਦੀਆਂ ਦੀਆਂ ਦਿਹਾੜੇ ਨੇ ਅਤੇ ਮੈਂ ਚਾਹੁੰਦਾ ਕਿ ਮੁਖਤਸਰ ਵਕਤ ਦੇ ਅੰਦਰ ਆਪਣੀ ਹਾਜ਼ਰੀ ਪੇਸ਼ ਕਰਕੇ ਮੈਂ ਇਜਾਜ਼ਤ ਚਾਹਾਂਗਾ ਅੱਲਾ ਤਬਾਰਕ ਵਤਾਲਾ ਨੇ ਆਪਣੇ ਮਹਿਬੂਬ ਅਲੀ ਸਲਾਤੋ ਸਲਾਮ ਦੇ ਨਬੀ ਅਲੀ ਸਲਾਤੋ ਸਲਾਮ ਦੀ ਸ਼ਾਨ ਅੱਲਾ ਦੇ ਨਬੀ ਅਲੀ ਸਲਾਤੋ ਸਲਾਮ ਦੇ ਉਸਾਫ ਆਕਾ ਕਰੀਮ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ ਦੇ ਕਮਾਲਾਤ ਇਹ ਅੱਲਾ ਦਾ ਕੁਰਾਨ ਬਿਆਨ ਕਰ ਰਿਹਾ ਹੈ ਮਿਲਾਦੇ ਮੁਸਤਫਾ ਤੁਸਾਂ ਸਾਰੇ ਲੋਕ ਸੁਣਦੇ ਰਹਿੰਦੇ ਹੋ
मेरा अकीदा है भी कि जनाब अगर असी मिलाद पढ़ते रहिए साड़ियां रातां खत्म हो सकदियां ने लेकिन मदीने वाले मुस्तफा का मिलाद खत्म हो सकता। तका के बोलो सारे जरा, आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मिलाद खत्म हो सकता नहीं? हजरात अगर असी मिराज मुस्तफा की गल करिए साड़ियां जिंदगियां खत्म हो सकदियां ने लेकिन सरकार दी मिराज का जिक्र खत्म हो सकता नहीं? साड़ियां जिंदगियां खत्म हो सकदियां ने अगर असी हुजूर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दी प्यारी ते पकीजा हजरत सैयदा तैयबा ताहिरा हजरत बीबी आमना रदी अल्लाह ताला नहा नबी पाक दी अम्मी जान का जिक्र करिए जिंदगियां मुक सकदियां ने लेकिन आप दी अम्मी जान का जिक्र मुक सकता हा। हजरत अलीमा सादिया का जिक्र करिए ते रातां खत्म हो सकदियां ने लेकिन जिक्र पाक मुक सकदा। यासर कमांडो साहब तुसी भी बोलो जिक्र मुक सकदा नहीं? अजीजा ने गिरामी मुख्तसर वक्त अंदर मैं चाहना कि जनाब आज मैं चंद मिनटा के अंदर जनाब नू आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नामे नामी इसमें गिरामी इसमें मोहम्मद दा जनाब को जलवा विखा के इजाजत चाहवांगा। अजीजा ने गिरामी अल्लाह तबारक व तआला ने अपने महबूब अली सलातो सलाम का जिक्र कुरान पाक दे विच बयान फरमाया भी मोहब्बत दे नाल सारे कहो सुभान अल्लाह। ए जेड़े ए दाने सियाने दाई भाई जान वेंदे पे ने ना ए तुहाडी मेहरबानी है सजे खब्बे ना वेखो तुहाडियां निगाहां दा मरकज एक ही होना चाहिए ते ओ मरकज है मदीना तैयबा शरीफ है। ये जो नबी पाक दे जिक्र दी महफिल दे विच बंदा आ जाए ते फिर ए दाई भाई जान नहीं वेखना चाहिए भी मोहब्बत दे नाल सारे टका के आखो सारे सुभान अल्लाह। अल्लाह ने कुरान पाक दे विच इरशाद फरमाया वे इल्जी पाला असा तेरे जिक्र नु तेरे वास्ते बुलंद कर छड़िया वे ए दोगा अजना देला। अल्लाह ने अपने महबूब अली सलातु सलाम दा जिक्र ए जना देला कुरान विच बयान फरमाया वे अल्लाह इरशाद फरमाया वे इल्जी पाला असा तेरे जिक्र नु तेरे वास्ते बुलंद कर छड़िया वे ए कायनात लियो अल्लाह इरशाद फरमा रहा वे ए सोनिया मैं रब के ऐलान कर रहा वा अल्लाह के ऐलान कर रहा वा अल्लाह तेरी शान की है अल्लाह कह रहा वे मेरी शान है वे अल्लाह का कुरान कह रहा वे अल्लाह नूर समावात वल अर्द ए मेरे अल्लाह दी शान है अल्लाह कायनात दी हर शै दे कादर है अल्लाह दी शान की है असी जनाब ला जिद भी नमाज पढ़ने आ असी अल्लाह दी अंदर सना बयान करने आ कि नमाज दे अंदर असी ए पढ़ने आ अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन ए अल्लाह दा मुकाम ए मौला हुक्म की है अल्लाह इरशाद फरमा रहा वे ए लजी पाला तेरा जिक्र किसे चौधरी ने नहीं तेरा जिक्र दुनिया दे किसे पीर ने नहीं तेरा जिक्र किसे आलम दीन ने नहीं बल्कि मैं खुद रब्बुल आलमीन के ऐलान कर रहा हूं मेरा मोहम्मद बड़िया शाना वाला है इरशाद फरमा रहा वे ओए लोगो मेरा मोहम्मद बड़िया शाना वाला है हजरात जनाब वाला अल्लाह ने मेरे मुस्तफा का जिक्र बुलंद किया है अज उलमाए किराम तशरीफ फरमा रहे ओए लोगो अज तुसी इस महफिल दे अंदर इस वास्ते आए हो कि अल्लाह दी जात राजी हो जाए। भाई अली हसन साहब ने काबा दी सूरत दे अंदर हाजरी पेश करते रहे कि अल्लाह दी जात राजी हो जाए। अली मोहम्मद वसीम साहब कुरान पाक पढ़ा दे रहे कि अल्लाह दी जात राजी हो जाए। ओए लोगो
कुरान शरीफ वाले ने मुस्तफा की बजम सजाया वे कदे वास्ते सजाया वे कि अल्लाह की जात रजी हो जाए अल्लाह की बारगाह विच अर्ज कीती है कि मौला अगर तेनू राजी करना हो तो की होगा अल्लाह ने इरशाद फरमाया वे लोगो अगर मैनू राजी करना चाहते हो तुसी मेरे यार का नाम लिया करो तुसी मेरे नाम यार का नाम जपया करो तुसी मेरे मुहम्मद का जिक्र करया करो अरशा वाला खुदा भी राजी है मदीने वाला मुस्तफा भी राजी है इसे वहां से जनाबे लासी गली गली नगर नगर कूचा कूचा बस्ती बस्ती में अपना सजाने ऐलान जनाबे ला की करने निशानी वाले ते जाने वाले उची बोलिया बंदे मरते होंगे मौलवी दुनिया के रेंदे कोई ना बादशाह बत्ती सत्ती कह रहे सारे आप बैठे हो थानू बुलंद करो ना मेरे नाल बेजान पंजे आले नहीं साडे पंजे दे अंदर गाजी अब्बास अलमदार दे बाजू दी ताकत मौजूद है हथा चुके सारा कहो सुभान अल्लाह बड़ी मेहरबानी है थोड़ी जनाब बंदा जनाब गाल कटे तो गाल की आवाज आए चौथे महल से महफल आके बंदा आके मौलवी साहब आखन कहो सुभान अल्लाह तो बंदा आके सुभान अल्लाह इंज नहीं मैं तुहानू यह नहीं कहा कि बुकला ला लो जनाब हथ बहर कड़ लो मैं इन्ना के कह के थोड़ा जो उची बोलो मैनू पता चले मैं जिन्या बंदियां दे विच बैठा हां हथा चुके कहो सारे सुभान अल्लाह इत रखना भी सारे मेरे नाल गैल पावा निशान वाले परेशान वाले निशान वाले शान तेरी बल्ले बल्ले सब भी दुरू निकले शान तेरी बल्ले बल्ले सब भी बिछाने वाले परेशान वाले एक बारी सारे ने मेरे नाल कहना वे बिछाने वाले परेशान वाले सुरूले होके बैठो बेसुरा बंदा नहीं चंगा लगता सुर वाले बंदे नूं बेसुरा होंदी चंगा नहीं लगता एक बारी सारे ने कहना अल्लाह ने इरशाद फरमाया वे लजपाला असा तेरे जिक्र नूं तेरे वास्ते बुलंद कर छड़िया वे रात दे जनाब वेला सुबह कर कोई बंदा तुहाडे नाल बहस करदा वे ए जनाब वेला महफिल किथे लिखी होई है तुसी नबी पाक दा जिक्र करदे हो असी ओहदे नाल लड़दे वी कोई नहीं असी लड़ियो दे बंदे दे नाल इस वास्ते अगर ओहदे नाल लड़िया मेरे आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दी अगर ओहदे बोलिया मेरे नबी दी शान वड्ड हो जांदी है लड़ना भी कोई नहीं असी भी कोई गल कहने जुबान जनाबे आदम अली सलाम दी है जिक्र मेरे मुस्तफा दा है जुबान जनाबे मूसा अली सलाम दी है जिक्र मेरे मुस्तफा दा है जुबान जनाबे यूसुफ अली सलाम दी है जिक्र मेरे मुस्तफा दा है जुबान जनाबे इब्राहिम अली सलाम दी है जिक्र मेरे मुस्तफा दा है अल्लाह दे नबी जनाबे इब्राहिम अली सलाम ने जिदू जनाबे ला खाना काबा तमीर कीता है ए बैतुल्लाह शरीफ तमीर कर गए अल्लाह दे नबी इब्राहिम अली सलाम ने अल्लाह दी बारगाह विच दुआ कीती है अर्ज कीती मौला
तेरा शाना वाला घर तमीर हो गया है। ऐ लोगो अज जड़े लोगी मेरे मुस्तफा करीम अली सलातो सलाम दी जिक्र दी जनाब वाला हाथ उठाने ने उंगलियां उठाने ने लोगी इना लोगों के नाल इको ही गल है कि मेरे मुस्तफा दी अजे विलादत कोई नहीं, मेरे नबी अली सलातो सलाम दा जिक्र वदु भी है। अल्लाह दे नबी इब्राहिम अली सलाम ने जिदू खाना काबा तमीर कीता है अल्लाह दी बारगाह विच दुआ कीती है कि मौला तेरा शाना वाला घर तमीर कर दिता है, तेरा घर तमीर कर दिता है, इनू आबाद करने वाला सोना मुहम्मद दुनिया उते भेज दे। सलाम ने दुआ मंगी है, अल्लाह का कुरान कह रहा है इब्राहिम अली सलाम ने दुआ मंगी है, रब्बना बबास अली सलाम ने दुआ मंगी है ए मौला तेरा घर तमीर कर दिता है, तेनू आबाद करने वाला सोना मुहम्मद भेज दे। अपने यार दा नाम फरशां दे उत्ते मुहम्मद रखिया ते अरशां दे उत्ते अहमद रखिया वे, सारे मोहब्बत दे नाल कहो सुभान अल्लाह। आ मेरे नबी अली सलातो सलाम दे गुलाम, मेरे करीम नबी अली सलातो सलाम, कल कयामत वाला दिन आना वे अल्लाह दी बारगाह दी विच आवाज आनी है, ऐ मेरा मुहम्मद मेरी बारगाह दी नाराज रहो जा। मुहम्मद नाम दे जिन्ने भी लोगी आने ने सारे अल्लाह दी बारगाह दी विच आ जाने ने। किसे ने कहना मौला मेरा नाम ही मुहम्मद है, मौला मेरा नाम ही मुहम्मद है, मेरा नाम ही मुहम्मद है। अल्लाह फरमाएगा लोगो मैं अपने यार मुहम्मद नु आवाज मारी है, ए मौला साडा नाम भी मुहम्मद है। अल्लाह फरमाएगा जाओ सारे नु माफ कर दिता वे, अल्लाह दी बारगाह विच अर्ज करनगे ए मौला असी ते बड़े बड़े गुनाहगार सियाकार बद किरदार अल्लाह माफ कर दे वास्ते कीता ई। अल्लाह इरशाद फरमाएगा ए लोगो बाकी तुसी गुनाहगार हो लेकिन मैं ते अपने यार दे नाम दी निस्बत वेख लई है, यार दे नाम दी निस्बत दी वजह दे नाल थोड़ा बेड़ा पार कर दिता है। इसे वास्ते जनाब अला नबी दा जिक्र अल्लाह ने बुलंद कीता है, असीं इसे वास्ते गली गली ओ नारा लगाने आं ते कहने की आ लगा दे नारा ये ईमान वाले, लगा दे नारा ये ईमान वाले, लगा दे नारा ये ईमान वाले। इनारा लाने में मोहम्मद गमा के बड़ी शान वाले, मोहम्मद गमा के बड़ी शान रात कोई सुबह खामोश न रहे, पानी बुलंद करके मेरे नाल सारे बड़ो मोहम्मद गमा के परेशान, तानू बुलंद करके कोई जुबान खामोश ना रहे, सारे ने मेरे नाल गवाही देनी है जिदा जिदा ईमान दिया कीदा है जिदे दिल दी आवाज है कि मेरे नबी दी शान बड़ी है, मेरे नबी नू अल्लाह ने शान बड़ी अता फरमाई है, ओनू नू मेरी दावत है। बड़ा बंदा कोई नहीं बोलेगा, खुश बंदे दे नाल गल कोई नहीं, बुखील बंदे दे नाल गल कोई नहीं, सारे जनाब वाला खुश बख्त हो के मेरे नाल बड़ो मोहम्मद गमा के परेशान, हथा बुलंद कर गए मोहम्मद गमा के परेशान वाले,
अल्लाह ने अपने महबूब के जिक्र बुलंद किया। हजरात में इख्तिताम की तरफ आ रहा हूं। आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बुलंद बारगाह में सहाबे किराम तशरीफ फरमा ने ते ओ कितनी बुलंद बारगाह में जिते आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जियारत सहाबे किराम करते हैं। साडा अकीदा भी यही है नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जितने भी सहाबी ने सारे की ने जन्नती ने सारे सहाबी की ने सारे बोलो मेरे आका दे सारे सहाबी की ने जेड़ा ईमान दी निगाहों दे नाल चेहरे मुस्तफा नूं तकदा वे ईमान लेके आंदा वे जन्नती है। सहाबे इकराम दा जिम्मे के वीर एक बंदा आया या रसूल अल्लाह सोणा मेरे पांव दी पिंडली की हो रही है दर्द हो रही है तकलीफ हो रही है ते मैं बड़े बड़े वड्डे हकीमां तबीबां दे कोल गया मैनूं आराम नहीं आ रहा वे मेरे आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह नहीं फरमाया कि जा किसी हकीम दे कोल जा के मैं किवें इलाज करना वे। नबी पाक दी बारगाह दे विच आए सोणिया पिंडली बड़ी दर्द हो रही है ते बड़िया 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 जगह दे उत्ते इलाज करवाया लेकिन आराम नहीं आ रहा। ए जिहड़े लोकी गुरबत दी वजह तों लोक बड़े परेशान हुंदे ने शायद कुछ लोग क्योंकि ना बनारसी ठगा ने साडे मुल्क दा ठग ठग के छड्डे कख नहीं ते जदों बंदा परेशान हुंदा ना मामली माली मामलों दी वजह तों तुहानूं सारयां नूं इक वज़ीफा वे लफ्ज़े मुहम्मद दा विरद करया करो अल्लाह ताला सारियां तकलीफां दूर फरमा छड्डेगा। रब्बे काबा दी कसम जी है बड़ा कमाल दा नुस्खा जी हैं ते लोकी जनाब इस चीज़ नूं बड़ा समझदे ने। नबी पाक दा सहाबी है हुज़ूर ने फरमाया अच्छा तैनूं तकलीफ हो रही है जी सुणिया सरकार ने फरमाया कि जिदे नाल इस दुनिया दे विच सब नालों ज्यादा प्यार करना ना जिदे नाल की करना वे प्यार करना है ओदे नाम दी माला जपया कर नाम दा विरद बकाया कर अल्लाह ताला तेरी तकलीफ दूर फरमा छड्डेगा। अच्छा यार उन सहाबी नूं नबी पाक तों वध के होर किसे नाल प्यार हो सकदा अल्लाह अल्लाह मेरे नबी अली सलातु सलाम दा गुलाम है या रसूल अल्लाह तकलीफ हो रही अल्लाह के नबी ने फरमाया है जिदे नाल सब वाला प्यार करना वे ओदे नाम दी माला जपया कर ए जनाब वाला महफिल लगी हुई है सहाबी ने नबी पाक दे नाम दा विरद बकाया है अचानक जनाब वाला तकलीफ दूर हो गई है अल्लाह दे नबी अली सलातो सलाम ने फरमाया है ए गुलामा सुना तेरा की हाल है रसूल अल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह मैं ठीक हां अल्लाह दे नबी ने फरमाया वे बड़ा किसे नाल प्यार करना वे ए लजी पाला बड़ा किसे नाल प्यार कीता वे जिदे नाल सबसे ज्यादा प्यार कीता है ए सोणिया मेरा पहला प्यार भी मुहम्मद है मेरा आखिरी प्यार भी मुहम्मद है माला जपी अल्लाह ताला ने मेनू शिफा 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 मेरे नबी पाक दा जिक्र है ए जिक्र दे कमाल ने हैं इसे बाद असि वे जनाब वाला कहने आ दिलों से गम मिटाता है मोहम्मद नाम ऐसा है दिलों से गम मिटाता नाम ऐसा है नगरी उचिड़े नगरी उचिड़े बसाता है मोहम्मद नाम ਜੀ ਸਾਰੇ ਨਾਤਾਂ ਨੂੰ ਝੰਡਾ ਬਣਾ ਕੇ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਕਹਿਣਾ ਹੈ ਕੋਈ ਜ਼ਬਾਨ ਖਮੋਸ਼ ਨਾ ਰਵੇ ਸਾਰੇ ਨੇ ਪੜਨਾ ਵੇ ਨਗਰੀ ਉਚੜੇ ਨਗਰੀ ਉਚੜੇ ਬਸਾਸਾ ਗਏ ਮੋਹੰਮਦ ਨਾਮ ਪਿਆ ਸਾਗੇ ਨਗਰੀ ਉਚੜੇ ਨਗਰੀ ਉਚੜੇ ਬਸਾਸਾ ਸਾਰਿਆਂ ਨੇ ਕਹਿਣਾ ਵੇ
नारे हैदरी। मैं आखिर शेर पढ़ के मैं तकरीर छड़न लगा वा। मैं नारा पता कदे वास्ते लाया दूसरे मसलक वाले अली पाक दे नां तों बड़ी चढ़ी खुशक मोल भी हुंदे ने सदके खांदे सारा कुछ जनाब खल्लां सिरियां सारा कुछ खड़ कर के मदरसे दे नावां दे उत्ते उन्होंने अली पाक दे जिक्र दे तू बड़ी चेड़ हुंदी है ते मैं नारा इस वास्ते लाया भी थोड़ा जिहा तुहानू भी पता चले कि असीं सारे अली वाले बैठे हां। नारे हैदरी अली पाक दा प्यार दिल दे विच हजरत सैयदना अबू बकर सदीक हजरत सैयदना उमर फारूक हजरत सैयदना उस्मान गनी दा प्यार दिल दे विच रख के अली अली करिए अली भी राजी हो जांदा मदीने वाला मुस्तफा भी ते अरशां वाला खुदा भी राजी हुंदा है। एक बार फिर नारा बजना है नारे हैदरी। कुछ लोग ने बड़े हजरत अली पाक दे जिक्र दे तू बड़े चिड़ खांदे ने ते उन्होंने यजीद बड़ा चंगा लगता है। करी बिलाल साहब मैं उन्होंने कहना कि यार अगर तुहानू यजीद चंगा लगता है तो मौलवी साहब दिल वड्डा करो असी सारे हुसैनी बैठे हैं ना सानू कोई हुसैनी आके सानू बड़ा खुश असी खुशी होंदी है सानू ते भई अगर तेनू इतने ज्यादा प्यारा भी यजीद तू ना दे नाल लिख हजरत अल्लामा मौलाना बिल फजल औलाना बरौलाना यजीदी साहब ते जे पुत्र मार मार के तेरी खल रहन दी ते सानू हुसैन दा मलंगना आके इन्हां नूं खल्लां हुसैन दे नां दीआं मिलदीआं ने ते फिर भी अली पाक दे नाल बोझ रखदे ने ते मैं इह गल कहना वा मैं शेर पढ़नी उस तो पहले मैं गल कर रहा वा कि भई तैनू इन्नी चिड़ क्यों हजरत अली पाक दे जिक्र दे गलो मुल्ला तू रज के बदी हो जा मुल्ला तू रज के बदी हो जा अली दा मुनकर मजीद हो जा मुल्ला तू रज के बदीद हो जा अली दा मुनकर मजीद हो जा असा हमेशा ही हुसैन रहना तू प्यो दा पुत यजीद अजमत आए नबी भूल न जाना सारे ने मेरे नाल कहना वे अजमत आए नबी भूल न जाना भूल न जाना भूल न जाना हाथी कटोरा खंडी का मेरे हाथी कटोरा खंडी का मेरा पीरी पुराना बंडी का मेरा पीरी पुराना बिलकुल अपनी तकरीर खत्म वाइंड अप कर दी है तुसी सारे अहबाब बड़ी मोहब्बत तशरीफ लेके आए
और अहलिया ने जंदरान शरीफ हाफिज मोहम्मद बिलाल भाई दे जितने भी अराकीन ने इन्होंने साथी ने जिन्होंने इस खूबसूरत बज़म में सजाया है वो मुबारकबाद के मुस्तहिक ने। ते भाइयो मेरी तकरीर दे आखिर दे ही गल है तुहानू पता है कि अज इस तरह का दौर आ गया। पहले तो साढ़े बाबे सानू वड्डा मिर्जा आया सी उन्होंने दौर दे विच उन्हां भी चंगी सट मारी तो जनाब खत्म हो गया, लेकिन अज सोशल मीडिया का दौर है तो अज वाला जिहड़ा मिर्जा ने यह बड़ी तेजी के तरक्की करता पाया है। इहदी कंपनी जिहड़ी है बड़ी तेजी के तरक्की कर रही है। तो मैं पीर सी जमात अली शाह साहब की नगरी के बह के आपके ही एक कोल सुना दूंगा। पीर जमात अली शाह साहब फरमाते रहे लोगो मकान पुराना हो जाए तो मकान नवा बना लियो, कपड़े फट जाने तो कपड़े नवे सिलाई करवा लियो, सवारी पुरानी हो जाए सवारी नवी ले लिया जे, लेकिन अकीदा नवा ना लिया जे। अकीदा उ रखना वे जरा तेरा प्यो तेरे बाबे का अकीदा से, जरा तेरा प्यो दादे का अकीदा अकीदा उ रखना वे। अकीदा नवा सारे बोलो अकीदा नवा लेना अकीदा पुराना ही रखना वे। अल्लाह तबारक व तआला मेरी और तुहाडी सारे नियाज़री कबूल फरमाए। सदाएं दुरूदों की आती रहेगी जिन्हें सुन के दिल शाद होता रहेगा। खुदा अहले सुन्नत को आबाद रखे मोहम्मद का मीलाद होता रहेगा। आला हजरत ने गल मुका छड़ी आप फरमांदे ने हशर तक डालेंगे पैदाइश मौला की धूम मिसले फारस नजद के कलए गिराते जाएंगे। वमा अलैना इल्लल बलाग। सुभान अल्लाह। नारे तकबीर नारे रिसालत। मैं इस चीज़ को बिल्कुल समझना सब जो पहले इंतजामिया जो दोस्त होते हैं सब जो पहले शुरू होते हैं तो साढ़े जाने तो बाद भी वो समेट के सारा सिस्टम फिर जाते तो उस तो बाद तुसी लोग जो सब जो पहले आते हो हर मेहमान की मेजबानी भी कर दे ते आखिर तक जरा सारे नाल चलते हो तो उस तो बाद मेरी बाड़ी आ जाती है क्योंकि सब जो फिर पहले मैं ही आना होंगे तो एंड तो फिर मैं ही जाना होंगे तो आइए जो तीन चार लोग हैं तो खैर असी मेजबानी का हक अदा करा तो तुसा भी हक अदा करना है। हाथ जो कि नारा है तहकीक भाई शाह साहब के हवाले मैं कि मैंने पता तुम सारी इन्हों की आवाज सुनो इन्हों का जोक सुनो तुम दर्शन दौ नारा है तहकीक। मैं ज्यादा नहीं मैं तुम्हारे पास नारे का जवाब उन्होंने सुनाना है कि पता चले कि जदरान शरीफ के अंदर हमेशा की तरह अज भी जरा ने मैं सुन का बिल्कुल उस तरह का जोक रखते हैं। नारा है तहकीक है भी मठा नारा है तहकीक। जरा चौं उंगलों का पंजा बनाओ चारे यार के नाल प्यार करना नाराय तहकीक नाराय तहकीक नाराय तहकीक। ਇਹ ਚੰਦ ਬੰਦੇ ਰਹਿ ਗਏ ਨੇ ਜਰਾ ਕੈਮਰਾਮੈਨ ਭਾਈ ਜਰਾ ਕੈਮਰਾ ਘੁਮਾ ਕੇ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਹੱਥ ਕੈਚ ਕਰੀ ਮੈਨੂੰ ਪਤਾ ਚੱਲ ਜੇ ਕਿ ਨਵੀ ਦੇ ਯਾਰਾਂ ਲਈ ਕਿਹੜਾ ਕਿਹੜਾ ਮਚਲ ਮਚਲ ਕੇ ਬੋਲਣ ਡਿਆ ਜਿਹੜਾ ਜਿਹੜਾ ਕਹਿੰਦਾ ਕਿ ਅੱਲਾ ਦਾ ਸ਼ੁਕਰ ਹੈ ਅਸੀਂ ਸਾਰੇ ਸਾਹਬਾਂ ਨਾਲ ਪਿਆਰ ਕਰਨ ਵਾਲੇ ਆ ਨਾਰਾਏ ਤਹਕੀਕ ਨਾਰਾਏ ਤਹਕੀਕ ਨਾਰਾਏ ਤਹਕੀਕ ਨਾਰਾਏ ਤਹਕੀਕ। अगर जो सलामत हो गई एक शेर देने लगा सुतन के ताजदार अदल के पहरेदार शयह कलमदार और हैदर करार है जिनको इनसे प्यार वो बोले मेरे यार हक हक चार यार हक हक चार यार हक हक चार यार हक हक चार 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 यार हक हक चार यार हक हक चार यार हक हक चार यार हक हक चार यार। मेरे का सब उनके हैं जमाने सब उनके हैं जमाने नबी को खुद खुदाने और उनको मुस्तफा ने ये हैं हक यार और बोल मेरे यार हक हक चार यार हक हक चार यार हक हक चार यार नारे हैवरी नारे हैवरी। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। गलत फिर ही दुनिया नाथ का अजीम नाम मेरे जिला नारोवाल का फखर पूरे पंजाब का फखर बल्कि पाकिस्तान के हर कोने च गूंजन वाली आवाज बुलबुल मदीना चमनस्तान रज़ा भाई मोहम्मद शाहिद कादरी साहब अपने बा कमाल अंदाज के नाल सारे सारे दिल नूं मरफ़ सुभान सुभान। औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर रहीम। सामिर मोहतरम अस्सलामु अलैकुम। महबूब की महफिल को महबूब ही सजाते हैं आते हैं वही जिनको और आका की सनाखानी दरअसल इबादत है। हम नात की सूरत में कुरान सुनाते हैं
इंतहाई ममनून और मशकूर हूँ मैं मेरे बड़े प्यारे दोस्त किबला हाफिज बिलाल साहब और दीगर उन्होंने टीम जिन्होंने खूबसूरत प्रोग्राम महफिल मिलाद मुस्तफा सजा के मैंने हुक्म किया मैं हुक्म की तमील कर दिया हुआ अपने आका मौला दी बारगाह च हाजिर हाँ स्टेज के उत्ते उलमा इकराम तशरीफ रखते ने तुसी ज़ियारत कर रहे हो मैंने जिवें हुक्म है इंशाल्लाह मैं उतनी ही देर अपनी हाजिरी पेश करके तुहाडे कोल इजाजत लवांगा जिनी मुहब्बत नाल बैठे हो उतनी ही मुहब्बत नाल सरकारे मदीना सरवरे कायनात ऐसा दरूद पढ़ो कि सरकार साढ़े ते राजी हो जाए बड़ी मोहब्बत नाल सल्लल्लाहु अलैहि Ya Rasul Allah Wassalam Alayka Ya एक हाथ खड़ा करो सारे सल्लल्लाहु अलैका या रसूल अल्लाह पढ़ो वसल्लम अलैका हबीब अल्लाह बिल्कुल नया कलाम नाथ शरीफ चंद इशार उतनी मैं अपनी हाजिरी का आगाज करना चाह रहा
ਦਰਾਨ ਸ਼ਰੀਫ ਚ ਰਹਿਣ ਵਾਲਿਓ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਜ਼ੌਕ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਬਾਖਬਰ ਹਾਂ ਸਰਕਾਰ ਦੀ ਮਹਿਫਲ ਚ ਤੁਸੀਂ ਬੈਠੇ ਹੋ ਤੇ ਜਸ਼ਨੇ ਮੁਸਤਫਾ ਚ ਬੈਠੇ ਹੋ ਜਿਹੜਾ ਬੰਦਾ ਖੁਸ਼ ਬੈਠਾ ਹੈ ਮੁਸਕਰਾ ਕੇ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾ ਕੇ ਮੈਂ ਅਗਰ ਤੁਸੀਂ ਚਾਹੋਗੇ ਤੇ ਮੈਂ ਮੁਖਤਸਰ ਪੜਾਂਗਾ ਮਜ਼ੀਦ ਮੁਖਤਸਰ ਕਰ ਦਿਆਂਗਾ ਲੇਕਿਨ ਜਿਵੇਂ ਤੁਸੀਂ ਬੈਠੇ ਹੋ ਜਨਾਈ ਹੱਥ ਖੜਾ ਕਰਕੇ ਤੇ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਆਈ ਜਿਬਰੀਲ ਅਮੀ ਵਧ ਕੇ ਦਰਬਾਨ ਬਣਾਏ ਮੇਰਾ ਤੇ ਅਕੀਦਾ ਉਹਨੂੰ ਸੱਤੇ ਖੈਰਾ ਮੇਰਾ ਅਕੀਦਾ ਹੈ ਉਹਨੂੰ ਸੱਤੇ ਲਜਪਾਲ ਮੁਹੰਮਦ ਦੇ ਜਿਹਨੇ ਜਸ਼ਨ ਜਸ਼ਨ ਮਨਾਏ ਹੱਥ ਨਾ ਕਰਕੇ ਕਹਿਣਾ ਸਰਕਾਰੇ ਸ਼ਾਨ ਵਧਾਏ ਜਿਬਰੀਲ ਅਮੀ ਵਧ ਕੇ ਅਤੇ ਖੜਾ ਕਰਨਾ ਹੈ ਦਰਬਾਨ ਬਣਾਏ ਨਾਥ ਮੁਹੰਮਦ ਦੀ ਜਿਸ ਰਾਤ ਬਸ਼ੀਰੀ ਨੇ ਲਿਖੀ ਨਾਥ ਮੁਹੰਮਦ ਦੀ ਜਿਸ ਰਾਤ ਮੁਹੰਮਦ ਦੀ ਜਿਸ ਰਾਤ ਰਾਤ ਪਸੀਰੀ ਨੇ ਲਜਪਾਲਾ ਨੇ ਬਾਬਾ ਵਿੱਚ ਦੀਦਾਰ ਕਰਾਏ ਲਜਪਾਲਾ ਸਰਕਾਰ ਮਦੀਨਾ ਦੇ ਰੱਬ ਸ਼ਾਨ ਬੰਦੇ ਬੋਲਣਗੇ ਮੈਂ ਆਪਣਾ ਪੜ੍ਹ ਰਿਹਾ ਤੇ ਉਹ ਆਪਣੀ ਕੋਈ ਤਕਰੀਰ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ ਤੇ ਉਹ ਆਪਣੀ ਕੋਈ ਤਕਰੀਰ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਕਰੋ ਬੱਚੇ ਖਮੋਸ਼ ਸਿਆਣੇ ਬੰਦੇ ਹੱਥ ਖੜਾ ਕਰਕੇ ਕਰੋ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਕੋ ਅੱਜ ਤੋਂ 10-12 ਸਾਲ ਪਹਿਲੇ ਇੱਕ ਮੈਂ ਨਾਤ ਪੜ੍ਹੀ ਅੱਜ ਮੇਰੇ ਸਾਹਮਣੇ ਆਈ ਮੇਰਾ ਦਿਲ ਕਰ ਰਿਹਾ ਕਰੀ ਸਾਹਿਬ ਦੋ ਸ਼ੇਰ ਮੈਂ ਜ਼ਰੂਰ ਸੁਣਾਵਾਂ ਜ਼ਮਾਨੇ ਤੇ ਕੋਈ
भी आया ना होता। इंजनिया खड़ा करके सुहान अल्लाह, खड़ा करके जमाने ते कोई भी आया ना होता, जमाने ते कोई भी आया ना होता, जमाने ते कोई भी आया ना होता। रब ने नबी ना, रब ने नबी ना बनाया ना होगा, जमाने से कोई लियाया ना होगा, जमाने से कोई लियाया। जरा मन गया बोले आया ना होगा, हाथ खड़ा करके कमाई हो जाए। जे रब ने मोहम्मद, जे रब ने नबीनो बनाया ना होगा, जमाने ते कोई लियाया ना होगा। जिस दिन ते अब शान रब ने सजाया ना होगा, ते अब शान रब ने सजाया ना होगा। जे रब ने नबीनो, जे रब ने नबीनो बनाया ते कोई लियाया ना होगा। ना इस्लाम हुंदा ना पढ़ते नमाज़ा, ना इस्लाम हुंदा ना पढ़ते सैयद ने कुंबा कुहाया ना होगा, कि सैयद ने कुंबा कुहाया ना होगा। हुसैनी माँ का पुत्र खड़ा करके आखे, कि सैयद ने कुंबा कुहाया ना होगा। जे रब ने नबीनो, जे रब ने नबीनो बनाया कोई लियाया।